नमस्कार मु मामुनी स्वागत करछि मो चैनल को जाना होची मामुनी मधुस्मिता। आज मु अदा रसुण रो सूप नेकी आसीची। आशा करछि अपन मानू पसंद आसिले लाइक कर देबे और डेरी करबानी चलंतु रेसिपी देखिबा। एठी मु गाजर गोटे बाउल नेछि पूरा छोट छोट करी काटी देछि। तापरे एठी गोटे बाउल सिजा मक्का मु नेछि। जेहेतु सूपटा शीघ्र हे जिवो तेणु मक्काटा सिजिबा को टाइम लागिवो सेति पई मु आगुआ सिजेगी रखी देछि। तापरे एठी मु रसुण एठी 2 चामच रसुण एमती टिकी टिकी करी काटिकी रखिथिली ताको मु नेछि। तापरे एठी गोटे चामच एमती काटिकी रखिथिली टिकी टिकी अदा ताको मु नेइ जाइछि। तो एठी आपण चाहिले कोरिकिना भी अदा नेइ परिबे। तापरे एठी मु पैन गरम कर देलेनी। पैन टा भला भाबरे गरम हेगला परे एठी मु गोटे चामच तेल देइछि। तापरे एठी काटिकी रखिथिबा अदा रसुण ताको पकेई टिके भला भाबरे भाजी दबा। तार कंचा वासना जीवा जाके टिके भाजी दबा, माने बेसी भाजीबानी अल्प भाजीबा। देखंतु एठी मोर भाजी आसलानी। एठी मु गाजर पकेई देली। एठी गाजर को पकेगी 2 मिनिट भाजीबा जेमती गाजर जो कंचा वासनाटा पळेबो। नले गाजर बास्नाटा भल लगेनी क्या तेणु एमती भाजी देले तार स्मेलटा पळेबो। एठी मोर गाजर भाजी हेलानी। एठी मु मक्का पकेई देली। तो मक्का पकेगी टिके चलै दबा। गोटे मिनिट भाजीबा आ बेसी भाजीबानी। तो एठी गोटे मिनिट पाखापाखी पूरा हे आसलानी। गाजर भाजी हे गलानी। एठी मु पानी दउजी। एठी मु 3 कप पानी दउजी। तो सेही अनुसार मेजरमेंट करके आपण कम बेसी करि परिबे। तो एठी मु पानी दे सालिनी। तापरे पानी दे साला परे टिके चलै दबा। तापरे एठी मु स्वाद अनुसार टिके लूण पकेई देली। पकेई देकी तापरे भला भाबरे मिक्स करी दबा। ताको मिक्स करी तापरे सिजिबा को दबा। कवर करके ताको छाडी दबा, से भला भाबरे सिजिबो। तो एठी मु गोटे बाउल नेछि। बाउल रे एठी मु 2 चामच कॉर्नफ्लोर देइछि। कॉर्नफ्लोर देकी एठी पानी टिके दे दबा। 4 चामच पानी मु देइछि। देकी भला भाबरे मिक्स करनबा जेमती टिके बिंडा भी रहिबोनी। तो एठी भला भाबरे मोर मिक्स हे गलानी। आको साइड करी रखि दबा। तो जदी बेसी ठंडा हेतिबो तो एमती गरम गरम सूप करी पियंतु, बहुत बढ़िया लागिवो, रिलैक्स लागिवो। मुंड भी बिंदुतिले मुंड बिंधा भी कमी जाए। तो गोलमरच नेछि फ्रेश कुटी की नउछि। एठी मु हाफ चामच गोलमरच नेछि। ताको माने दरदरा करी कुटीबी, पूरा फाइन करिबिनी। तो एबे चलंतु कवर काढी दबा। आउ एठी मु जो गोळे की रखितिली कॉर्नफ्लोर तो ताको पकेबा। देखंतु बसी जाइछि बेली मु आउ थरे ताको गोळौछि। तो ये मोर हे गलानी। मु आको पकेई देबी। आको पकेई संगे संग चलेबा, नले बिंडा हेगी तळे लागी जिवो। तो आपण जदि चाहेबे आउ टिके थिकनेस पई ताले आपण आउ टिके कॉर्नफ्लोर ऐड करि परिबे, कि मते एतिकी पसंद तेणु मु एतिकी नेइछि। तापरे एठी फ्रेश गोलमरच कुटिकी रखतिली ताको पकेई देली। ताको पकेई भला भाबरे चलै दबा। तापरे एठी मु आको कवर कर देबी। तापरे फुटिबा को दबा जेमती गोलमरचटा टिके सिजी जिवो। तो देखो बढ़िया बास्ना आसिलानी आ रही होनी। रसुण अदा और गोलमरचर जो बास्नाटा आ रही होनी, बहुत बढ़िया बास्ना आसुची। एठी मु बीट लूण हाफ चामच रु टिके कम पकेई देली। पकेई देकी ताको चलै देली। एबे मोर रेडी हेलानी। गैस फ्लेम ऑफ कर दबा। तो एबे चलंतु गरमा गरम सूप सर्व करिबा। तो एठी मु गोटे बाउल नै जाइछि। तो एबे चलिली सर्व करिया को। केमिति लागला वीडियो निश्चिंत कमेंट करिवे। भल लागले लाइक कर देबे, शेयर कर देबे। जो मानी मो चैनल को नुआ करी आछंती सब्सक्राइब करी नाहांती सब्सक्राइब कर देबे। सब्सक्राइब पाखरे जो बेल आइकन अछि ताको प्रेस करके ऑल कर देबे। जेतेली नुआ नुआ वीडियो मु अपलोड करिवि आपण माना पाखु नोटिफिकेशन मिली जिवो। तो शीत दिने आपण माने जल्दी जल्दी जांतु। वेजिटेबल्स तो घरे थिबो। एठी चाहिए आपण मक्का को स्किप करि परिबे, किंतु अदा और रसुण को जमा भी स्किप करिवेनी। तारी फ्लेवर ही बहुत बढ़िया लगे। तो एठी मु टिके फ्रेश धनिया पत्र गार्निशिंग कर देली। तो मु चलिली पीवा को। मते बहुत शीत लागलानी तेणु मु चलिली पीवा को। आपण माने पीलेनी नहीं मते निहाती भाबरे कमेंट करिवे। तो वीडियो को मु एठी एंड करूची। देखा हबो नुआ वीडियो रे। रहिली। जय साई राम।